तो हेलो गाइस, आज हम करने जा रहे हैं, किसकी अनबॉक्सिंग करेंगे आरम भी? माइक की। वेरी गुड। तो गाइस हम इसमें कलर तो बहुत सारे आते हैं, जैसे कि हो गया गोल्ड, सिल्वर, ब्लू, ब्लैक, रोज गोल्ड, पिंक। तो हमारा पिंक आया है शायद। रुको, वेट वेट आरम भी वेट। आरम भी को ये क्या बोलते हैं, इनकी मौसी के बेटे राधे राधे की तरफ से मौसी ने दिया था, तो उसको हम अनबॉक्स करते हैं। फर्स्ट में ये चार्जिंग वायर, इसको हम यहाँ पर रख देते हैं। और आखिरी में आता है ये माइक, इसको ऑन करते हैं। The Bluetooth device is ready to pair. ये वो वाला माइक है जो न्यूज़ में वो लेते हैं, जैसे न्यूज़ रिपोर्टर होते हैं ऐसे, हेलो आरम भी ऐसे ऐसे वाले। मुझे भी करना है। ओके। इसमें आवाज़ चेंज होती है, तो ये आवाज़ चेंज हुई थी। अब आती है, अब हम 3 आवाज़ मैं करता हूँ। हेलो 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 हेलो। लेकिन माइक मुझे बहुत अच्छा लगा। इसमें एक चीज़ है, अगर इसको प्लस से आप माइनस पे कर दोगे आवाज़ नहीं आएगी। देखो, हेलो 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 हेलो, अब ऐसे करोगे हेलो हेलो आती है। ये रिमिक्स वाला बेस को माइनस पे करते हैं। हेलो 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 हेलो, ये तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा। और इसमें वॉल्यूम के लिए ये बटन आते हैं, एक ये। ओ वाह आरम भी, ये देखो इसमें यूएसबी भी है, जिससे हम इसमें पेन ड्राइव लगा सकते हैं। एक बार हम इसकी चार्जिंग टेस्ट करते हैं। तो गाइस आ जाते हैं फिर चार्जिंग टेस्ट करने के लिए। ये आ गया हमारा माइक, और ये हमने ले लिया इसकी वायर, और हम इसके बाद इसको कनेक्ट भी करेंगे। या फिर इसकी वायर से नहीं, हमारे पास ऐसे सी टाइप है, सॉरी सी टाइप नहीं, नॉर्मल टाइप। तो अब हम करते हैं। तो गाइस इसका सेटअप मुझे अब ऐसे लगाना पड़ेगा। आरम भी साइड हो जाओ। तो गाइस हमने इसको सेटअप कर दिया है। अब ये रहा माइक, अब हम इसको चार्ज करते हैं। तो गाइस हमारा ये कैसे लगेगा? तो गाइस ये लगने वाला है। तो गाइस ये देखिए, ये चार्ज हो रहा है, यहाँ पर रेड लाइट आ रही है, यहाँ पर भी। तो गाइस अभी हम आपको इसका एक वो पेन ड्राइव फीचर दिखाते हैं। तो गाइस अब आप एक मिनट वेट करिए, मैं इसको चार्ज होने देता हूँ। तो गाइस चलो, आप भी चलो हमारे साथ। गाइस जल्दी चलो, लेकर आते हैं पेन ड्राइव नीचे से। गाइस जल्दी चलो, जल्दी जल्दी। आरम भी कम फास्ट। तो गाइस जल्दी चलते हैं। तो बाद हम फर्स्ट फ्लोर पे आ चुके हैं अपने। यहाँ से ले लेते हैं हम टीवी के पीछे से पेन ड्राइव। अब चलो। गाइस बहुत थक गए। आरम भी जल्दी। तो गाइस हम आ चुके हैं पेन ड्राइव लेके। अब हम सेटअप लगा के माइक को लेकर आते हैं। टीवी चलने में गाइस थक गए बहुत ज़्यादा। तो गाइस एक सेकंड वेट। वीडियो के बाद तो रेस्ट चलेंगे। गाइस मान लो ये पेन ड्राइव है। आरम भी सिट है। तो गाइस अभी हम यूएसबी को लगा लेते हैं यहाँ पर आराम से। तो गाइस ये लग तो गई है, अब इसको चला के देखते हैं। Music.
The Bluetooth device is ready to pair. Hello. हेलो हेलो Good evening. आरंभी वेट देखो काम नहीं कर रहा है Yes. वैसे काम क्यों नहीं कर रहा Yes. नहीं यार गाइस ये तो काम नहीं अरे ये कर रहा है दीदी स्टैंड प्रेस करके देखते हैं गाइस गाइस का फीचर्स होता है एक बार हम इस वाले फोन में देखते हैं आरएमबी वेयर इज द माइक बॉक्स WS858 माइक WS वेट आरएमबी 858 858 माइक नो आरएमबी पेन ड्राइव गाइस मैं चेक करता हूँ अभी कैसे होते हैं Guys, I am checking. Please wait for 1 minute, guys. Guys, this is army में where stand and was no not oh this is same was USB no this is port no तो गाइस यार ये तो समझ नहीं आया कैसे होता है गाइस पेन ड्राइव का समझ नहीं आया कैसे होगा आरएमबी नो सीट हियर तो गाइस अब हम इसको आपको वो करके दिखाते हैं कनेक्ट भी होता है मोबाइल से आरएमबी सीट हियर कम विद मी तो गाइस अभी हम जिस फोन से हमने चेक करा था उसी से चलाते हैं The Bluetooth device is connected successfully. गाइस मैं कोई सॉन्ग चला था चलो चला दिया गाइस गाइस काम तो कर रहा है अच्छे से
गाइस अब हम इस वीडियो को एंड करते हैं। तो गाइस हमने पूरी माइक चेकिंग करी है, जितनी भी माइक के फीचर्स है। तो बाय गाइस।